अगर आपको भी इंपोर्टेड सोल्डिंग आयरन चाहिए तो फिर आप भी राजश्री इलेक्ट्रॉनिक्स से ले सकते हो, जहां से मैंने लिया। ही इज द सोल डिस्ट्रीब्यूटर फॉर पैन इंडिया, मतलब कि जोई कंपनी का प्रोडक्ट इन्हीं के पास से सेल होता है पूरे इंडिया के अंदर। एंड जोई कंपनी का कोई और डिस्ट्रीब्यूटर नहीं है पूरे इंडिया के अंदर। जैसे कि जो प्रोडक्ट के प्रोवाइड कराते हैं उसके ऊपर अपने कंपनी का सील भी लगा के हमको प्रोवाइड करते हैं। जो ये सोल्डिंग आयरन है बिल्कुल स्मार्ट सोल्डिंग आयरन, कंपनी की तरफ सर्टिफिकेट मिलता है। सोल्डिंग आयरन मिलता है हमको बिल्कुल ही मेटेलिक लुक के अंदर। एंड सोल्डिंग आयरन का मॉडल हमारा HTN1। इसमें 3 बटन मिलता है, छोटा सा डिस्प्ले मिलता है। एंड इसके बैक साइड में हमको C टाइप इनपुट पॉइंट मिलता है और इसको हम कोई भी PD चार्जर QC चार्जर से ऑपरेट कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो इसका स्पीड काफी फास्ट है हीट होने का। एंड इसका पूरा लॉन्ग वीडियो देखना चाहते हो तो हमारे चैनल पे आपको मिल जाएगा वनवा इलेक्ट्रॉनिक लैब पर, और इससे हम SMD कंपोनेंट्स को इजीली निकाल सकते हैं। और सबसे अच्छी बात यह कि हमारे पॉकेट फ्रेंडली भी, हम इसे आराम से कहीं पर भी रख कर ले जा सकते हैं। बाय बाय गाइस।